नमस्कार व्यूअर्स। वैसे तो आपने बहुत से टॉयज़ देखे होंगे जो हमारे रोड साइड मिलते हैं या फिर हमारे इंडियन ट्रैफिक सिग्नल्स पर मिलते हैं, लेकिन आज हम एक यूनिक टॉय लेकर आए हैं। ये है डिटैचेबल बटरफ्लाई, जो कि हर जगह आपको इंडिया में कहीं पे भी आपको मिल जाएगा। ये आपको मेनली ट्रैफिक सिग्नल्स पर या फिर छोटे मोटे दुकान पर मिल जाएगा, जो बच्चे इससे खेलना काफ़ी पसंद करते हैं। ये है एक डिटैचेबल बटरफ्लाई जो कि इस तरह से इस स्टिक से चलता है। इसे बच्चे ऐसे लेकर चलते हैं और ये काफ़ी सुंदर है। इसे हम डिटैच भी कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे कि मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये यहाँ से एक डिटैचेबल है, यहाँ से ये डिटैच हो सकता है और ये रहा हमारा बटरफ्लाई।